हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। आज की हिंदी कहानी का नाम है मनमानी करने वाला। तो कहानी है, एक चींटी थी, उसका नाम था शीलू। उसने रामू के रसोई घर में अपना घर बना लिया था। रामू की माँ बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें बनाती थी। रामू को मिठाई बहुत पसंद थी। उसकी माँ कभी गुलाब जामुन बनाती, कभी हलवा बनाती। शीलू चुपचाप जाती, मुंह में थोड़ी सी चीज़ दबाकर अपने बिल में घुस जाती। बिल में एक छोटा सा उसका बच्चा भी रहता था। शीलू उसी के लिए वे सारी चीज़ें ले जाया करती थी। शीलू का बच्चा यानी चींटी का बच्चा कभी कभी शरारत करता था। उसे अभी अभी नया नया चलना सीखा था। जहाँ भी मन आता वो वहाँ जाने लगता। शीलू इस बात से बड़ी परेशान थी। वो उसे हर जगह टोकती रहती थी। एक दिन चींटी के बच्चे ने देखा रसोई घर में आग जल रही है और वो बहुत चमक रही है। वह अपनी माँ के पास गया और उससे जाकर बोला, अम्मा देखो ये आग कितनी चमक रही है, चलो इसके पास चलते हैं। चींटी बोली, नन्हे हम इसके पास नहीं जा सकते, ज़रा भी इसको छुएंगे तो दोनों ही जल जाएंगे। तुम कभी इसके पास ना जाना, आग से दूर ही रहा करो। चींटी का बच्चा उस समय तो चुप रह गया, पर जब शीलू उसके लिए खाना लेने चली गई तो वे सोचने लगा, माँ तो बेकार में ही इतना डराती है, मुझे छोटा समझती है, इसीलिए घूमने फिरने नहीं देती। मैं तो जाऊंगा और उस चमकती आग को पास से देखूंगा। वे घर में बड़ी शान से निकला, इधर उधर घूम फिरकर चमचमाती आग को देखता रहा। फिर उसका मन हुआ कि आग को छूकर देखें। धीरे से उसने आग को छुआ। फिर क्या था, उसके पैर तुरंत झुलस गए। चींटी का बच्चा लंगड़ाते लंगड़ाते बड़ी कठिनाई से घर वापस आया। शाम को चींटी लौट कर आई। उसने फिर उसको दवा लगाई, पट्टी बांधी, बहुत दिनों तक इलाज भी कराया, पर उसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। चींटी का बच्चा आज भी लंगड़ा कर चलता है। उसके दोस्त उसे लंगड़े भाई कहकर चिढ़ाते हैं। उसे अपने पैर को देखकर दुख होता है कि काश उसने अपनी माँ का कहना माना होता तो लंगड़ा ना बनता। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने माँ बाप की, अपने बड़ों की बात हमेशा माननी चाहिए। अगर नहीं मानेंगे तो अंत में हमें ही परेशानी होगी। तो कैसी लगी आपको ये कहानी? अगर आपको कहानी पसंद आई हो सो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल रूमी क्रॉनिकल क्रिएटर्स। मिलते हैं अगली कहानी में। टिल देन बाय एंड टेक केयर।